वीवर्स, जो मार्केट में बच्चों के लिए सिरप आता है जो कि अक्सर इन्फेक्शन में दिया जाता है, क्लेरेथ्रोमाइसिन, जो कि मार्केट में क्लेरेटेक के नाम से आता है। इसकी स्पेशलिटी ये है कि इसके जो ग्रेन्यूल्स होते हैं ये बिटर टेस्ट को कोट करने के लिए कोटेड होते हैं। इसको मिक्स करने का ऐसे किया जाता है जैसे कि इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप इस तरह मिक्स करेंगे तो आइडियली मिक्स होगा और बच्चा इसके पीने के बाद वोमिट नहीं करेगा। तो अक्सर जो आपने देखा होगा कि हर एक सिरप के ऊपर लिखा होता है शेक वेल बिफोर यूज़। तो ऐसे सिरप को अगर आपने शेक वेल बिफोर यूज़ कर दिया बनाते हुए, तो समझिए आपने सिरप ज़ाया कर दिया।